हम बना रहे हैं चिली पनीर। उसके लिए ढेर सारा गार्लिक डाल दिया है और उसके अंदर प्याज और शिमला मिर्च डाल दी है काट के अच्छे से। 1 चम्मच पानी डाल देते हैं। सोया ऐड कर लेते और रेड चिली सॉस और हल्का सा विनीगर और ग्रीन चिली सॉस और टमाटो केचप और सॉल्ट और हजीना मोटा और वाइट पेपर और रेड कलर और 1 चम्मच वाटर। थोड़ा सा सोया और ऐड कर लेते हैं, कॉर्नफ्लोर ऐड कर लेते हैं और पनीर ऐड कर लेते हैं और अच्छे से मिक्स करते हैं उसको। चिली पनीर हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। रेसिपी अच्छा लगा हो तो लाइक करें।